जापान के 2 हफ्ते के ट्रिप में मेरा कितना खर्चा हुआ मैं आपको एक एक करके बता रही हूँ सो दैट आपको भी आइडिया मिल जाए। वीजा एंड फ्लाइट टिकट पे मैंने स्पेंड किए 60,000 और मैंने अपनी टिकट बुक कराई थी एयर एशिया से क्योंकि इससे सस्ता ऑप्शन मार्केट में नहीं है। होटल्स का पर नाइट मेरा 10,000 का खर्च आया और ये कोई बहुत लग्जरी होटल्स नहीं थे, बहुत ही कंजेस्टेड होटल थे लेकिन बहुत ही प्राइम लोकेशन। डेली ट्रेवल मैंने मेट्रो से किया जिसके लिए आई रिचार्ज माई सुइका कार्ड फॉर 15,000 फॉर 2 वीक्स। ओसाका के लिए बुलेट ट्रेन की रिजर्व सीट के लिए आई पेड 15,000 फॉर 2 वे। खाने के लिए आई स्पेंड 700 to 1,000 पर मील। क्योटो एंड माउंट फ्यूजी के लिए मैंने डे ट्रिप लिया था जिसके लिए आई स्पेंड 5,000 रुपीज ईच। एक्टिविटी का नाम और उसका खर्चा मैंने स्क्रीन पे लिखा हुआ है। जापान में मैंने बहुत सारी शॉपिंग भी की बट वो शॉपिंग का खर्चा मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किया। अगर आपको आइटनरी पे भी वीडियो चाहिए तो डू लेट मी नो इन द कॉमेंट।